हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बहुत ही बीपीएससी जिनका एग्जाम देना है, ये 7वां फेज का बीपीएससी एग्जाम देने वाले जो टीचर हैं उनके जो है दोस्तों, ये उसके लिए बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक किसान के घर में मुर्गियां और बकरियां हैं, उनके सिरों की कुल संख्या 42 है और पैरों की कुल संख्या 138 है। मुर्गियों की संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ पर सिर और पैरों की संख्या दे दी गई दोस्तों, और मुर्गियों की संख्या ज्ञात करने के लिए ये आपका कह रहा है क्वेश्चन दोस्तों। यहाँ पर ये आपका ऑप्शन दे दिया गया है। तो मुर्गियां का 2 पैर होते हैं तो 2 लिख लिए, बकरियां का 4 होते हैं तो 4 लिख लिए। सिरों की संख्या 42 है और पैरों की संख्या 138 है दोस्तों। तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका मुर्गी की संख्या पूछ रहा है दोस्तों। तो मान लिया जाए कि सभी के सभी बकरियां हैं, तो ये आपका सिर से है और बकरी के पैर से जो है वो आपका मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो 4 दूनी 8 यानी 8 लिख लेंगे और 4 के 16, यहाँ पर 16 लिख लेंगे दोस्तों, यानी कि 42 में 4 से जो है मल्टीप्लाई कर लिए। अब माइनस यहाँ पर जो पैर की संख्या है उसको दोस्तों इसमें से माइनस कर लेंगे। यहाँ पर अंतर दोस्तों आपका 2 का है तो 2 से इसमें डिवाइड कर देंगे दोस्तों। तो यहाँ पर देखेंगे 168 में से 138 को घटाएंगे तो 30 आएगा दोस्तों, और यहाँ पर जो है वो 2 15 दूनी 30 दोस्तों, इसे काट लेंगे। यानी कि मुर्गियों की संख्या दोस्तों, यानी कि मुर्गियों की संख्या यहाँ पर 15 आ गया दोस्तों, यहाँ पर 15 आपका मुर्गी आ जाएगा दोस्तों। यही आपका परफेक्ट आंसर आ गया दोस्तों, जो यहाँ पर ऑप्शन में दे दिया गया है। इसे अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद।